देखो ये गुड़िया के घुटने में दर्द था बहुत दिनों से। कितने साल से था इधर मुँह कर? आवाज आ रही थी? गेम करती थी मैं, स्पोर्ट उसमें लगी थी तो उसी का दर्द था मेरे पैर में। देखो इनके ये बता रहे हैं कि मैं जब बचपन में छोटे में गेम खेलती थी, जब मुझे दर्द हुआ था घुटने में और आज तक ठीक नहीं हुआ। बता रहे ये 10 साल हो गए मुझे घुटने में ज़्यादा ही हो गया 10 साल। चले ज़्यादा ही होगी, लेकिन मेरे लिए कितने दिन हो गए आपको? हो गए 1 महीना भी नहीं हुए, 2-3 हफ्ते हुए। यानी 8-10 बार मैंने इनको मालिश किया हूँ और आज ये ठीक है। कितना ठीक हुआ आप बताओ? ले बहुत आराम है पहले से। तो इनका घुटना बहुत ठीक है और मैं सिर्फ मालिश करता हूँ और लेप लगा देता हूँ। ये देखो ये मेरा लेप है, मैं इसे लगा देता हूँ, इनसे ठीक हो जाते बच्चे। तो जिन भाइयों बहनों के घुटने में दर्द हो मेरे से संपर्क करें, चाहे जवान हो बुढ़े हो, किसी भी उम्र का बंदा हो आकर के मेरे से मिले, मैं जरूर ठीक कर दूँगा मैं आपका। चाहे किसी भी प्रकार की घुटना में दर्द हो, आप एक बार मेरे से संपर्क करें। मेरा नंबर है 9810253560 और ये हमारे पहलवान है अखाड़े के। ये आते रहते बराबर, जब भी कुश्ती लड़ते हैं अखाड़े में तो इन्हें चोट लगती है तो मेरे पास ही आते हैं। असली पहलवान है ये लड़ने वाले जो अखाड़े में लड़ते हैं, बड़े बड़े दंगल में लड़ते हैं ये कुश्ती। तो मैं ये 20 साल से मेरे पास आते हैं। क्या पहलवान जी कितने साल से? 25 साल से आते हैं और हमारे अखाड़े में किसी की भी चोट लगती है सब हमारे अखाड़े में यहाँ आते हैं। कौन सा अखाड़े से आते हैं सब? जसराम कहाँ पे? ओखला टैंक पे अखाड़ा है इनका पहलवान जी के। ये मेरे पास आते हैं और 10-20 साल से मेरे पास आते हैं। जब भी पहलवानों की तो चोट लगते रहता है, कभी घुटने में कभी कमर में, तो ये मेरे से ठीक करवा के जाते हैं। आज पहलवान जी की भी उम्र काफ़ी हो गई अब, ये तो बचपन से आते थे मेरे पास। तो आप अपने पे विश्वास रखें हमारे पे। कभी भी घुटने कितना खराब हो गया होगा घुटना, एक बार मेरे से संपर्क करें। आप एक बार में कहोगे आज ही मेरे घुटने बहुत ठीक है। जय हिंद जय भारत। हमारे भी कभी चोट लगती है, मेरे घुटने में कई बार चोट लगी है, अभी मेरे बंदे में चोट लग रही है। अब भी देखो ये पहलवान है, इनका शोल्डर में चोट लगी थी, कुश्ती करे बाजू नहीं उठ रही थी। ये बाजू बिल्कुल नहीं उठ रही थी, अब मैं बिल्कुल बाजू ऐसे नहीं उठ रही है मेरी। देखो ये इनका ये बना हुआ है, ये मैंने अभी बांधा हुआ ये पहलवान जी के। तो ये पहलवान जो भी है अपने पहलवान कुश्ती लड़ते हैं, जब भी इनको तो ज़्यादा लगता है चोट, पहलवान लोग हैं